Hello and welcome. My today's guest is quite an inspiration. Okay, he's known for his handle, which goes by the name of Haram Khor. I wonder why, who comes up with a name like that? But he's the very inspiring for me. He's this young boy who has several dreams and who is all out there to achieve it without any inhibitions. With me today is Ganesh Vanare. A boy from Mumbai, Mumbai ka ladka, Mumbai cha mulga is Ganesh tu. Photography, every third person here, I'm a photographer, okay? I click, origin of smartphones made everybody a photographer, right? Yeah. What makes you different and what motivates you? You know, I always start my interaction with people, with talented people like you, by asking you what provoked you or why you started it or what was the reason, what was the hunger, what was the anger, what was it? Kaise shuru hua? So photography start hui during college time, but bahut zyada seriously liya jab main job pe jata tha. Job pe kya job karte the aap? I used to work in a Bajaj Finance, executive tha. Like mujhe, I used to enjoy weekends and I used to enjoy the journey. Job pe jaane aane ki jo journey thi, mujhe bahut pasand thi. Matlab maza aata tha. Kyunki train se travel karna, to mujhe mere paas phone tha, ek phone se shoot karna jo train mein dikh raha hai, raaste mein dikh raha hai. And weekend mein I used to shoot a lot. Matlab do din chutti mila, Saturday Sunday. Bhaag lo pura din, kuch na kuch naya spot pe jao and photo click karo. And like different timing zone condition pe jao ki aaj agar main ye jagah pe subah 10 baje gaya hu to next day main jaunga 4 baje jab main timing condition change ho jayegi to wo maza aata tha. Ek street pe rehna matlab street dekhna, street ki life kaisi hoti hai, street ke logo ka behavior kaise hota hai, to maza aata tha. Matlab I used to enjoy and I am still enjoying a lot. Matlab street photography I enjoy a lot. Aap rehne ke liye kahan se the, journey kahan se kahan pe hoti thi aapki local train ki? So in 2015 main like I used to stay in Powai mein rehta tha, photography start kar diya tha. Achha. But mujhe like hum to sab log shift ho gaye, hum yahan pe aa gaye Airoli Navi Mumbai mein shift ho gaye. Then uske baad job ka jo pura ye tha wo like Navi Mumbai to Dadar tak hota tha. To acha, to Airoli se Thane aane ka, Thane se Dadar by train. To aapki aadhi zindagi jo hai local trains aur is suffering mein jaati thi. लोकल ट्रेन में आती थी तो मजा, बट वो एक ये था कि गर्दी में घुसना, कॉमन लोगों के साथ रहना, लाइक तो उनके आंखों में देखना, यू नो, एक चीज मैंने बहुत इंपॉर्टेंट नोटिस की थी जर्नी में कि मैं एक चीज ऑब्जर्व करता हूं, लोगों की आंखें, जो लोग ट्रेन में ट्रेवल करते हैं ना, उनके आंखों में देखने का पूरी स्टोरी मालूम पड़ जाती है कि उनके लाइफ में क्या चल रहा है. अच्छा, सच बोल रहा हूँ ना, वो एक्सपीरियंस करता था ना मैं डेली कि लोगों की आंखों में देख के, तो वो एक जर्नी. टाइम निकल जाता था, पता चलता नहीं था, फिर ऑफिस में जाके नॉर्मल काम करना, फिर ऑफिस रिटर्न आना रात शाम को 7:30 को निकलना, तो वही चल रहा. तो आपने कहा कि आप मोबाइल से फोटो निकालते थे पहले तो आपके पास डीएसएलआर प्रॉपर कैमरास इक्विपमेंट्स नहीं थे, कौन सा फोन था, कितना मेगापिक्सल था, पूरा विस्तार में बताइए आज मेरे साथ, कितने मेगापिक्सल कैमरा से आपने शुरुआत की थी? आई स्टार्टेड विद नोकिया सुपरनोवा 2 मेगापिक्सल कैमरा. 2 मेगापिक्सल 7210, नोकिया 7210, बहुत मस्त था वो. एंड मुझे पता था कि कैमरा लिमिटेशंस क्या है उसके, तो धूप में, अगर धूप में निकालेंगे फोटो तो बहुत अच्छे आते थे. अच्छा. तो मुझे धूप में निकालना पसंद था अभी. देन धीरे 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 देन आई स्टार्टेड यूजिंग ओप्पो का एक फोन लिया छोटा सा, वो भी वो 8 मेगापिक्सल था, उसमें काफी अच्छे फोटो थोड़े आते थे. देन जॉब के पैसे जमा करके कैमरा लिया, निकॉन का 3200, एकदम बेसिक एंट्री लेवल, बट उसमें इतनी मजा आती थी. और फिर और एक लेंस लिया 50mm. तो धीरे धीरे जॉब करते करते ही, पैसे जमा करते करते ही, लाइक ये इक्विपमेंट जमा कर दिया, मतलब कैमरा लिया, एक एक्स्ट्रा लेंस लिया. बट एक चीज पता चली कि ना, इट डजंट एक्चुअली मैटर, लाइक इक्विपमेंट ज्यादा होना ये मैटर नहीं करता, फोटोग्राफी में मैटर करता है मोमेंट्स. जो मुझे मोमेंट्स आंखों से देखते थे ना, मैं देखता था, मुझे वो कैप्चर करने का हंगर था. सिंपल, वो सिंपल था मेरा कि जो मुझे आंखों से दिख रहा है मुझे उस तरीके से प्रेजेंट करना है, बस फोटो निकालना है, मतलब मुझे मोमेंट को क्लिक करना है. तो मेरे अंदर वो हंगर था कि अरे यार मुझे वो कल दिखा था, मुझे आज क्यों नहीं दिख रहा है भाई साहब. तो आई यूज्ड टू लाइक लेट गो सो मेनी मोमेंट्स, मैंने बहुत सारे मोमेंट अपने लाइफ में मिस किए हैं
तो मुझे कैप्चर करने थे देन जब मेरे हाथ में कैमरा आया फोन अच्छा आया देन आई एम सर्चिंग फॉर दोस मोमेंट जो अभी ऑलरेडी चले गए बट वो मोमेंट ढूंढते मुझे अभी नए मोमेंट्स दिखने लगे कुछ अच्छे मोमेंट्स डिफरेंट मोमेंट्स तो तब मालूम पड़ा कि फोटोग्राफी इज ऑल अबाउट मोमेंट एंड हाउ यू प्रेजेंट लाइक आपको दिखता कैसा है वो और आप लोगों को दिखाना कैसे चाहते हो It's your perspective. It can be different, yeah. but it is very much original. Okay, but the journey started now from Powai. The journey started to Dadar, and you started clicking street photography. Yeah. Then came a phase in your life when you gave up on your job. आपने job छोड़ दिया. 3 महीने तक आपने घर पे झूठ बोला, माँ से झूठ बोला, पकड़े गए और बोला इतने ये मेलिया तुला दाखो तिस. आपके माँ का रिएक्शन क्या था मराठी में असल मराठी में बताओ रिएक्शन क्या था माँ का जब पता चला 3 महीने से मेरा बेटा तो काम पे नहीं जा रहा था तो मेरा जॉब तो निकला या झाड़ू निकला तो हाँ मतलब थोड़ा सा मतलब मारा ज्यादा मारा नहीं बट मैंने समझाया बहुत इमोशनल होकर समझाया बिकॉज मैं एक्चुअली इमोशनल हो गया था मेरा बहुत इमोशनल अटैचमेंट है फोटोग्राफी से तो पता है क्या हुआ था लाइक मैंने बजाज फाइनेंस का जॉब छोड़ दिया था उसके बाद मुझे और एक जॉब लगा था एरोली में माइंड स्पेस में जो मैं उबर के लिए उबर का बैकएंड में काम करता था जो उबर ऐप है ना अपना गाड़ी का उसके बैकएंड के लिए मैं काम करता था तो वो जॉब का क्या हुआ कि ना वो जॉब लाइक मैंने छोड़ दिया नहीं करना है जॉब चले गया वो ओके उसके बाद मैं वो 3 महीना मतलब फ्री था ओके बट मैंने घर पे बोला था कि मैं जॉब पे जा रहा हूँ बट मैं डेली वही टाइम पे निकलता था 9 बजे घर से एंड आई यूज्ड टू गो टू अरावी आई यूज्ड टू गो टू चोर बाजार धोबी घाट महालक्ष्मी टू शूट एंड एग्जैक्टली सेम टाइम पे जॉब जब घर पे आना होता था वो टाइम पे मैं घर पे आता था टिफिन लेके आता था टिफिन पे बाहर खाता था कहीं बैठ के तो वही था बट पता है मम्मी ने कैसे पकड़ा मुझे जब मेरा एक कॉलर था ना कॉलर पे ना बहुत मेल होता था लाइक तो मम्मी बोलती थी ऑफिस में जॉब पे जा रहा है इसका लाइक काला क्यों हो रहा है ये इतना तो मम्मी को डाउट आने लगा देन एक दिन मेरे कपड़े छोड़े ज्यादा मैले हो गए मैं एक जगह पे शूट कर रहा था थोड़ा नीचे झुक भी के शूट करना पड़ा तो बहुत कपड़े का धूल लग गई देन मम्मी को और डाउट हुआ बट फिर मैंने मम्मी को बोल दिया कि मम्मी मुझे नहीं हो रहा है मुझे फोटोग्राफी करनी है मैंने आपको झूठ बोला है कि मैं जॉब पे आता नहीं हूँ वही जॉब होता नहीं तो घर में थोड़ा इमोशनल ड्रामा हो गया मॉम डैड और मैं मतलब हम लोग सब रोने लगे पिक्चर आर माधवन एंड द होल 3 इडियट का सीन एक्चुअली हाँ उसी तरीके का होता बहुत कि उन लोगों को लग रहा था कि क्या कर रहा है बिकॉज मम्मी चाहती थी हमेशा कि मैं L&T कंपनी में काम करूँ पवई में मस्त अच्छे से जॉब करके रहूँ बट मुझे वो करने का मन नहीं था देन मम्मी को मैंने बोला कि मम्मी एक काम करो मुझे और 3 महीने का तू वक्त दे टाइम दे मैं जितना जॉब पैसे कमाता था मैं उतने पैसे कमा के दूंगा फोटोग्राफी करके बस मुझे 3 महीना टाइम तो मैंने बहुत कन्विंस किया फिर वो बोली कि चले यार 3 महीना अगर तू 3 महीने में कुछ नहीं कर पाया तो फिर से जॉब पे लग जाना तो मैं बोला ओके देन उसके बाद 3 महीना मुझे मैंने छोटे मोटे इवेंट्स बर्थडे पार्टीज ये सब शूट किया देन मुझे एक ब्रांड ने अप्रोच किया कि तुमको फोटोज निकालने हैं एक फोन ब्रांड ने अप्रोच किया कि एक्चुअली मे बी अनऑफिशियली अप्रोच किया मतलब किसी और को काम मिला था उस बंदे ने मुझे वो काम दिया कि तुझे मेरे बिहाफ से फोटो निकालना है मुंबई में तो मैंने उसके लिए फोटोज निकाल के दिए थे वो 6 फोटो ब्रांड को इतने अच्छे लगे कि और उसको इतने अच्छे लगे कि मुझे और काम उन्होंने दिया उसके बाद फिर डायरेक्टली मुझे गोप्रो जो है कैमरा एक्शन कैमरा उन्होंने मुझे अपॉइंट किया फॉर दिए एंड मेरा इवेंट शूट करना बर्थडे पार्टी शूट करना इससे मेरा महीने का मतलब सैलरी निकल रहा था मम्मी को देने के लिए घर पे फैमिली को तो ये एकदम मस्त प्रॉपर्ली चल रहा था देन उसके बाद जब मेरे हाथ में एक नया डिवाइस आया जो गोप्रो था उससे मैंने कुछ ऐसे डिफरेंट पर्सपेक्टिव से फोटो निकाले विद इन वेरी शॉर्ट टाइम लाइक मुझे एक हफ्ते पहले जस्ट मुझे वो कैमरा मिला मैंने उसको डिस्कवर किया कि वो उसका यूज कैसे किया जा सकता है एंड देन आई स्टार्टेड शूटिंग ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ मुंबई निकला मतलब कहीं पे भी घुस रहा हूँ कर रहा हूँ एंड उसके बाद जो फोटोज निकले इट वॉज वेरी फ्रेश फॉर एवरीवन एंड दैट पिक्चर्स मतलब वो पिक्चर्स ने मेरा एक्चुअली पूरा गेम प्लेन कर गेम पूरा चेंज हो गया वन थिंग आई रियली लाइक अबाउट यू गणेश इज मे बी आई डोंट नो वेदर यू विल अंडरस्टैंड दिस और नॉट एवरी सक्सेसफुल पर्सन वेदर इट इज यू वेदर इज आई All the successful person, they always had a very high sense of urgency. वो 3 महीने जो थे ना आपके माँ ने आपको दिए थे, that was nothing but your sense of urgency. मतलब ये नहीं तो कुछ नहीं, और ये नहीं तो जो भी होगा उसमें मैं खुश नहीं रहूँगा. But ये मेरे पास time है. वो sense of urgency को अगर आप due date नहीं देते हो ना, अगर वो 3 महीने नहीं रहते, बल्कि
ऐसा अगर बोल देते कि यू नो यू हैव टू डू समथिंग इन द कमिंग इयर्स, ऐसा रैंडम कुछ तो एक रहता ना, वो 3 महीने आपको था तो आपके दिमाग में था, आपके सबकॉन्शियस माइंड में था कि भाई 3 महीने मेरे पास 90 डेज है अपने आप को प्रूव करने के लिए. सो एवरी डे एवरी मिनट काउंट्स, ये वाला सीन हो जाता है. सो आई थिंक यू यू नो आपकी सेंस ऑफ अर्जेंसी बहुत हाई थी. And I'm glad that you are getting frustrated because your frustration अच्छे रूप में ही बाहर आएगा. और आपने कहा कि आप हर दिन फिल्में देखते हो, मैं भी फिल्मों का बहुत शौकीन हूँ. 3 फिल्में जल्दी से हम सेगमेंट 2 में जा रहे हैं. जाने से पहले 3 फिल्म जो सिनेमैटिकली आपको बहुत अच्छी लगी, जो फ्रेम वाइज आपको बहुत अच्छी लगी, जो एक सिनेमाटोग्राफर को फोटोग्राफर को देखनी चाहिए, जल्दी से रेकमेंड कीजिए ताकि हम आपका आंसर ले और सेगमेंट 2 में आगे. फर्स्ट है शॉशैंक रिडेम्पशन, बहुत अच्छी, बहुत बेस्ट मूवी है शॉशैंक रिडेम्पशन. सिनेमैटिक लाइक सिनेमाटोग्राफी भी अच्छी है, सिनेमैटिक भी है. सेकंड है द 7 इयर्स इन तिबेट, बहुत ही लाइक नेक्स्ट लेवल मूवी है. एंड थर्ड तो है वो लाइक मेरी पर्सनल फेवरेट है वो द ग्रेटेस्ट गेम एवर प्लेड. ये जो 3 मूवीज है मतलब बहुत इंस्पायरिंग भी है, बहुत डिफरेंट काइंड ऑफ इसका सिनेमाटोग्राफी है एंड लाइक मस्ट वॉच मूवी है सब तीनों. ओके, एक चीज जो मैं आपसे पूछना भूल गया इस भाई, कुछ और रख लेते. Who comes up with a name हराम खोर? ये नाम कहाँ से आया भाई हराम खोर? But when जब मैंने नाम रखा था लाइक जब हराम खोर तब मुझे वो नाम बहुत पसंद था कि वो कभी गाली लगी नहीं थी क्योंकि पप्पा वो बुलाते थे प्यार से. And जब मैंने नाम रखा तो मैंने ये भी एक सोचा कि जो शेक्सपियर ने बोला था कि words there in name, नाम में क्या रखा है. और उसके नीचे शेक्सपियर ने खुद ने अपना नाम लिखा था. What is there in name, William Shakespeare. नहीं बिल्कुल सही है, आपने प्यार से दी हुई चीज बुरी नहीं लगती और आपके डैड ने दी है तो देखिए आपके लिए कितना बढ़िया काम कर गई. यू नो देयर सो मेनी फॉलोअर्स, सो पीपल आई एम श्योर देयर लॉट ऑफ पीपल हु डोंट नो हु इज गणेश, दे नो हु इज हरामखोर. यस यस यस, हां वैसे ही हुआ है. बट कैसे है ना कि मैं ऑलवेज बिलीव करता हूँ कि लोग मुझे मेरे नाम से नहीं जाने कि मेरे फोटो से जाने, कि मेरा अगर फोटो कोई दिखता है तो लोग बोले कि हाँ ये फोटो गणेश या फिर हरामखोर इसका है. So I want to create such kind of pictures. Already मैंने 4 फोटो ऐसे क्रिएट किए जो लोग बहुत लोगों तक पहुंचे हैं. तो और मुझे और ऐसे फोटोज क्रिएट करने की जो लोगों के माइंड में रहे, छप जाए कि हाँ ये फोटो देखा तो गणेश का फोटो है. गणेश, on that line, you know, lot of your followers, lot of your admirers say that you know, unlike others जो बाहर जाके फोटोग्राफी करते हैं, you try and capture India in the best possible way, okay? जब आप इंडिया अभी कर रहे हो, जिस आप कॉज के लिए इस वक्त आप फोटोग्राफी कर रहे हो, दैट इज ग्लोबल वार्मिंग, ओके? आपकी बहुत सारी इमेजेस है जो वायरल हुई है, जो बहुत अप्रिशिएट की गई है, तो ये कैसे आया आपके जहन में, कैसे आया कि आई नीड टू शो व्हाट्स गोइंग ऑन in this world, ये बहुत जरूरी है, ये मेरी responsibility है as a photographer, as a creative person, ये मेरी responsibility कि मैं अपने लोगों को बताऊं कि ये गलत है या फिर ये सही है या फिर इसे ऐसा करना चाहिए या इसे किसी और तरीके से करना चाहिए, कैसे आया ज़हन में? So अब तक मेरी ना जो सबसे दो बड़ी maximum photo जो viral गई है on social media, तो वो first गई थी ना, वो उसमें से मुझे सीख मिली थी, तब मेरी understanding बढ़ी थी. मुझे रिलीजन से बहुत डर लगता है, रिलीजन. एंड मैं कभी भी रिलीजन मैटर में पढ़ता नहीं हूँ कभी, बट गणपति के टाइम पे हर टाइम मैं गांव जाता हूँ. गणपति के मोस्ट टाइम पे हमेशा हम गांव में जाते हैं गणपति बिठाने के लिए. तो मैं ऐसे गांव गणपति बिठाया था और ऐसे मंडल रहते ना, मंडल गणपति, तो वैसे बिठाए थे. एंड मैं दोपहर को एक बस राउंड मार रहा था कैमरा लेके, एंड सो मुस्लिम बॉय प्रेइंग इन फ्रंट ऑफ गणपति अप्पा. आई वॉज सो शॉक. देन आई आस्क्ड हिम कि तू क्या कर रहा है, तू यहाँ पे क्या कर रहा है? तो बोला कि नहीं, हम लोग बहुत बिलीव करते हैं गणपति अप्पा को, हम लोग बहुत बिलीव करते हैं, हमारे घर पे भी मतलब सब लोग इतना दान करते हैं, ये करते हैं. तो मैं उसको बोला चल घर पे चल, तो घर पे लेके गया. तो उसे घर में भी गणपति अप्पा बिठाए थे. लाइक मालूम पड़ा कि इट्स ऑल अबाउट अस, हम किसको मानते हैं और हम किससे कितना लाइक प्यार करते हैं. इट डजंट मैटर कि मुस्लिम लोगों को यही करना चाहिए या हिंदू लोगों को ये करना चाहिए. तब मेरा एक पॉइंट माइंड खुल गया. वो तो अपने आप की स्टोरी हो गई कि इट डजंट मैटर कि आप किस भगवान को मान रहे हो, एक ह्यूमैनिटी होती है, वो सबसे बड़ा भगवान होता है. पर एक मैंने वो समझ लिया था. एंड अबाउट दिस पिक्चर जो था, वो जो मैं पर्सनली बहुत ही इम्पोर्टेंट है फॉर अवर लाइफ, फॉर मैनकाइंड,
फॉर द नेचर जो था प्लास्टिक के ऊपर, वो पिक्चर बहुत रैंडम था, मतलब वो फोटो निकालने का मेरा प्लान नहीं था, बट मैं और मेरी फ्रेंड जो ऐश्वर्या, मैं उसको हमेशा वो फोटो का मैं 70% क्रेडिट उसको दूंगा, बिकॉज शी इज वेरी लाइक नेचर के लिए बहुत, उसका बहुत पहले से वो था, वेरी क्लोज टू नेचर. तो जब भी हमने शूट किया था वो फोटो, रैंडम शूट था वो, बट पता है क्या हुआ कि उसके बाद मालूम पड़ा कि प्लास्टिक के कितने इश्यूज है, हमारे ओशन में कितना प्लास्टिक है. देन मैंने मरीन ड्राइव पे बहुत सारे फोटोज क्लिक किए हैं जो प्लास्टिक पूरा उड़ के बाहर आता है, वो लोग साफ करते हैं. तो बहुत लाइक मेरा एक इम्पोर्टेंट कंसेप्ट जो है, अभी मैं बहुत खुश हूँ कि अवर नेचर इज हीलिंग नाउ, अभी अच्छा हो रहा है. अभी मुंबई में स्टार्स दिख रहे हैं लोग, पहले मतलब दिखते नहीं थे, अभी अच्छा लगता है कि मुंबई में लोगों को स्टार्स दिख रहे हैं. तो नाउ अवर नेचर इज हीलिंग, बट वी आर द ओनली वन जो नेचर को खराब करते हैं. और मुझे ऐसे फोटो और क्रिएट करने हैं जो एक्चुअली एनवायरमेंटल फोटोज हो, जिससे मालूम पड़े कि या पहले ऐसा था अभी ऐसा है, या पहले वर्स्ट था अभी बेस्ट है, या पहले बहुत अच्छा था अभी वर्स्ट हो रहा है. तो जो भी कर रहे हैं हम खुद कर रहे हैं एज अ एंड ईच एंड एवरी वन, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो भी हम जो भी कर रहे हैं. तो आई ऑलवेज वॉन्ट टू क्रिएट सच पिक्चर्स की वो लोगों को इम्पैक्ट दे एंड जो ट्रूथ बताए सच, बिकॉज जो कचरा वाला पार्ट था वो बहुत निग्लेक्ट किया था लोगों ने, टू बी वेरी ऑनेस्ट. हमने प्लास्टिक वाला मैटर जो था, जो इतना हम प्लास्टिक यूज करते वो बहुत निग्लेक्ट कर दिया था, वो सडनली आ गया, बाहर आ गया, देन हम इसको लोगों ने सीरियसली लिया. अभी तो हमारे अभी फाइन भी लगता है, अगर कोई प्लास्टिक का थैली यूज करता है तो 5,000 रुपये फाइन है. तो वही है कि अच्छा लगता है कि कहीं ना कहीं मेरा एक फोटो जो है उसने बहुत लार्ज लेवल पे इम्पैक्ट कर दिया है. ऐसा है, काफी अवेयरनेस स्प्रेड किया. एंड राइटली सेड, यू नो, इन ट्रैवल एक्सपीरियंस वी कॉल इट एज द 2 सेंट प्रोसेस. क्योंकि क्या हो जाता है ना, रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म इज समथिंग व्हिच वी एज अ चैनल आल्सो आर ट्राइंग टू प्रमोट इन एवरी पॉसिबल वे. But it is something that it needs to change. It needs to do something with the mindset of a people, not just everybody is, you know, we hame bachpan se sikhaya jata hai ki personal hygiene kya hota hai, hame public hygiene ke bare mein zyada sikhaya nahi jata hai. Okay, to pehle to logon ka mindset jo hai thoda sa badalna padega ki things are happening and global warming is real. To ye thoda sa time lagta hai, kyunki chote chote step as a TV channel also, travel channel also, hum koshish kar rahe hain hamari taraf se kare, but you in such a young age are going really beautiful. Yeah, bahut bahut acha lag raha hai. And the whole process, you know, considering the fact that you are doing well, but at the same time you took this whole profession as a responsibility. Jab aap responsible ho jate ho ki mere followers hain, mujhe unko kuch वैल्यू एड करके देना है, whether it is मेरे photographs है, मुझे वैल्यू देना है. If someone is pursuing, there are a lot of people are actually watching this interview who would want to become like you, who would want to become like me, photographer बनना चाहते हैं, travel show host बनना चाहते हैं, but ये जितना आसान हमने बोल दिया, हमारी कहानी अलग थी, आपकी कहानी अलग होने वाली है, आपके trials और आपकी मुश्किलात अलग होने वाले हैं, आपके challenges अलग होने वाले हैं. तो मैं उनको एकदम realistic picture दिखाना चाहता हूँ कि भाई 3 महीना आपने बगैर जॉब पे जाया किया, 3 महीना अगर किसी को ईएमआई भरना हो, रेंट भरना हो, बॉम्बे का तो वही होता है ना, ये इसी में तो चक्कर में आदमी फंस जाता है, तो कैसे मैनेज करे फोटोग्राफर बनने के लिए, क्या वो 3 चीजें जो सबसे ज्यादा जरूरी है अकॉर्डिंग टू यू? फर्स्ट इम्पोर्टेंट थिंग जो मुझे ऐसा लगता है कि जो इम्पोर्टेंट है वो है खुद को कन्विंस करना एंड खुद से लॉयल रहना, खुद से कि हाँ मैं ईमानदार हूँ क्या नहीं, मतलब मुझे फोटोग्राफी करनी है तो मुझे एक मेरा क्लियर माइंड होना चाहिए कि आई नो भले इसमें पैसे कम हो या पैसे नहीं हो, जो भी हो, या फिर मैं पैसे कमा लूंगा, बट मुझे करना है फोटोग्राफी, तो मैं उससे कुछ ना कुछ करके मुझे उससे पैसे कमाना है, बट आई वांट टू लिव एज अ फोटोग्राफर. तो पहला मानना यह था कि मुझे खुद को एक्सेप्ट करना चाहिए लोगों ने कि हाँ मैं फोटोग्राफर हूँ, भले कोई भी इंडिविजुअल हो. सेकेंड होता है कि डेडिकेशन. तो एक फोटोग्राफर के एथिक्स होते हैं, वो मानने चाहिए कि अगर कोई फोटो एक ट्रूथ हुआ, truth is important in photography. Whatever you are shooting wedding, you are shooting events, you are shooting festival, travel photography कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, एक truth होता है, photographer का एक truth होता है, वो बहुत important होता है. तो वो बताना important है. Third is practice. You have to keep on practicing and जो yesterday का इंसान आप हो, आपको आज today better बनना है. And ये daily होता रहेगा process. आज सब लोग हम घर पे बैठे हैं, still I am doing very, मैं वो practice करता हूँ daily. अभी मैं week में 3 बार, अभी लास्ट वीक में 3 ही बार से नीचे उतरा हूँ भाजी लाने के लिए. एंड आई स्टिल रिमेम्बर, मैं भाजी लाने के लिए फोन लेके आता हूँ. एंड मैं आपको फोटोज भेजूंगा, अभी मैंने लाइक
10 मिनट के लिए नीचे उतरता हूँ लेकिन मैं 10 मिनट में 5 से 6 फोटो निकाल लेता हूँ जो मुझे दिखते हैं आंखों से, तो मुझे कुछ डिफरेंट दिखते हैं, कुछ मुझे दिख जाता है, जो मुझे मैसेज देते हैं फोटोज, तो मुझे ये फोटोज मिले हैं अभी भी रिसेंटली घर के नीचे ही जब भाजी लेने आता हूँ मैं तभी। तो वही है कि यू हैव टू ऑलवेज लुक फॉर दोज थिंग्स, यू हैव टू कीप ऑन प्रैक्टिसिंग और खुद को जगाना है, मतलब कि हाँ तुम किस लाइक तुम्हारा पर्पस क्या है लाइफ का। जैसे मेरा पर्पस है कि टू मेक एवरीथिंग हैप्पी, टू बी अ वेरी गुड फोटोग्राफर, एंड मेरे को मेरा ड्रीम है कि लाइक नेटजियो के लिए काम करना है, नेटजियो के फोटोग्राफर के लिस्ट में रहना है, टॉप फोटोग्राफर की लिस्ट में, उनके लिए मुझे ट्रैवल करना है, तो उसके लिए मैं खुद एक्सेलेंट मतलब एक्सेलेंस बना रहा हूँ, खुद को बना रहा हूँ, मैं काबिल बना रहा हूँ कि मेरे में वो हर सारी चीज़ चाहिए जो किसी एक इंसान की रिक्वायरमेंट हो किसी बड़े पोजिशन के लिए, तो मैं वही खुद को काबिल बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। आपकी माँ क्या कहती है आज? शी इज वेरी हैप्पी, मतलब अभी ज्यादा कुछ एक्स्ट्रा एक्सपेक्टेशन नहीं है बिकॉज पहले सैलरी बहुत अलग थी, पहले एक्सपेक्टेशन अलग थी, अब सब ठीक हो गया, मतलब बहुत कम टाइम में सब ठीक हो गया, बट मेरे एक्चुअली मेरे और बड़े बड़े ख्वाहिश है, सो दे आर हैप्पी नाउ, दे अभी मुझे कुछ बोलते भी नहीं है, बट नाउ आई हैव लाइक मेरा जो पर्पस था कभी पैसा नहीं था मेरे लाइफ में, मनी वॉज नेवर लाइक पार्ट ऑफ लाइक कि मुझे पैसे कमाने हैं इसके लिए फोटोग्राफी कर रहा हूँ, कभी मैं ऐसा था ही नहीं, मुझे लाइक मेरे को मुझे पसंद था कि मुझे कुछ ऐसा डिस्कवर करना है लाइफ में, मुझे पूरे अपने लाइफ स्पैन में ऐसे 5 फोटो निकालने हैं जो अगर मैं कभी नहीं भी रहूँ तो लोग मुझे वो 5 फोटो देख के जाने इन द एंड जब मेरा सब खत्म हो जाए। लेकिन तो मैं सारे फॉलोअर्स को ये जरूर बताना चाहूंगा कि वो 5 फोटोज को लिए आपको हो सकता है 50,000 फोटोज निकालना पड़े, तब जाके वो 5 उसमें से जो है शॉर्टलिस्टेड, आपकी लेगेसी जो है ना वो 5 फोटोग्राफ से बन सकती है। चलो उसी बात के ऊपर गणेश एक मस्त गेम आपके साथ हम खेलते हैं। ओके अभी तो आप इंडिया बहुत घूमे हुए हैं राइट, तो अब मैं चाहता हूँ कि मैं आपके सामने एक स्लाइड दूं और वहां पे ना अलग अलग फोटोग्राफ्स है ठीक है, और आपको पहचानना है कि वो किस सिटी में खींचे गए हैं या फिर किस कंट्री में खींचे गए, ये भी चलेगा ठीक है। ये अलग अलग फोटोग्राफर्स ने फोटो खींचे हुए हैं। आप वैसे इंडिया के बाहर आप कहाँ कहाँ गए फोटोग्राफी के लिए बताइए जरा। मैं भूटान गया हूँ, सिंगापुर एंड बाली। अच्छा, एंड मेरा एक्चुअली अभी इंडोनेशिया का ट्रिप था लेकिन लॉकडाउन की वजह से मतलब सब ये हो गया। अच्छा, जिस दिन लॉकडाउन अनाउंस हुआ उसी दिन का मेरा टिकट था। अच्छा, थाईलैंड का। हाँ, तो मैं नहीं गया। फोटोग्राफी कराने जा रहे थे या मसाज कराने जा रहे थे? नहीं, फोटोग्राफी का असाइनमेंट उसके लिए बुलाया था। चलिए, आर यू रेडी फॉर दिस गेम? यस। ओके, लेट्स प्ले। Ganesh, this is the game what I was talking about, guess the destination. So I'm going to give you pictures of certain places. You have to guess which city or which country is it. ठीक है? I will try. हाँ, कोशिश कीजिएगा, बड़ा मजा आएगा ठीक है। चलिए, जैसे जैसे मैं नीचे जा रहा हूँ आपको एक जगह की तस्वीर मिलेगी, आपको पहचानना है कि ये कहाँ की तस्वीर है। ये देखिए, कहीं देखा आपने ये ब्रिज? मशहूर ब्रिज है बहुत। मैंने ब्रिज देखा है, आई गेस ये लंदन में है। ये पूछ रहे बता रहे? सॉरी, अरे क्वेश्चन। चलिए, आपका जवाब हम करते हैं लंदन ठीक है। यस, मुझे भी ये लंदन ही दिख रहा है वैसे तो। ये लंदन है या नहीं है अभी पता चलेगा। लंदन है, बिल्कुल सही कहा। मेरे ख्याल से ब्रुकलिन ब्रिज था। ओके, तो ऐसे बहुत सारे और सवाल है। रेडी? अभी आपका गेम समझ में आ गया। ओके, वन ऑन वन ठीक है। चलो, ये रहा आपका तीसरा ऑप्शन। ये तो पता है, ये सिंगापुर है, यहाँ मैं गया हूँ। क्या जगह का नाम है ये? मरीना बे के पीछे का एरिया है। ये बहुत ही मशहूर एरिया है जिसे संतोषा कहते हैं। ठीक है, ये आपका जवाब बिल्कुल सही, सिंगापुर। चलो, दो सही एक गलत, देखते आगे बढ़ते हैं। ये बताइए, यहाँ की शाम और यहाँ की ये जो छोटे छोटे ये जो नाव पे निकलते हैं, मैं बताऊंगा नहीं तो आपको आइडिया आ जाएगा। ये वाटर बॉडीज यहाँ की बहुत फेमस है, बताइए कहाँ की। आर्किटेक्चर देखिए, आपको एक आइडिया आ जाएगा। जाहिर सी बात है कि यूरोपियन आर्किटेक्चर दिख रहा है। यूरोप में ये कौन सी जगह है?
एक मिनट यूरोप में जगह में आई थिंक इट्स खाने में आपको क्या पसंद है, वड़ा पाव या पिज्जा? मुझे वड़ा पाव पसंद है, इसलिए आपको जवाब नहीं आ रहा है, जल्दी बताइए क्यों दे दिया मुझे। एक्चुअली ये आई थिंक इट्स मैं कंफ्यूज हूं, मैं रॉन्ग भी हो सकता हूं, बिकॉज़ मैंने वैसे बहुत बताइए जवाब दीजिए, कंफ्यूज किस में हैं आप? फ्रांस या फिर इटली। फ्रांस या फिर इटली, ठीक है देखते हैं। आपका जवाब बिल्कुल सही, इटली। यार इतना वड़ा पाव पिज्जा बोल भी दिया था, आधा जवाब दे दिया था, पकड़ा नहीं तुमने। चलो नेक्स्ट, मूविंग ऑन। ये तो बहुत ही मशहूर है, ये तो आपने जरूर करना चाहिए आपकी फोटोग्राफी के लिए। हाँ, एक ये टोमेटिना फेस्टिवल है, टोमेटिनो फेस्टिवल जो होता है ये फ्रांस का है, राइट? नहीं, स्पेन। मैं कंफ्यूज हो गया हूँ, एक्चुअली कंट्री से ये हो गया हूँ। देखते हैं, स्पेन सही जवाब, स्पेन। हाँ, स्पेन। चलिए एक और, एक आखिरी आखिरी जवाब लेते हैं आपका, ठीक है? ये बताइए, मेरी ख्वाहिश है कि मैं अपना बर्थडे एक दिन यहाँ पे इस चौराहे पे जाके केक कटिंग करूं। ये एक्चुअली अभी ऐसे दो जगह है ये आपने जो दिखाया है। अब मुझे एक मिनट, ये बहुत ही फेमस क्रॉस रोड है, ये टोक्यो हो सकता है। टोक्यो अगर होता तो सब कुछ इंग्लिश में नहीं लिखते, देखिए जरा आप फॉन्ट्स देखिए, जापानीज चाइनीज ज्यादा दिखने रहे। एम्स्टरडम है क्या ये? अरे वापस से सवाल पूछ रहे हो यार, मुझे नहीं मालूम, बताओ आप। तो आई गेस ये बहुत ही मशहूर चौराहा है, ये स्क्वायर है, स्क्वायर टाइम स्क्वायर। बहुत कंफ्यूज हूं अभी भी। चलिए देखते जवाब देखते हैं, वैसे आपने जवाब बिल्कुल सही दिया था, इट इज टाइम स्क्वायर। टाइम स्क्वायर राइट, हां टाइम स्क्वायर। बट ऐसी सेम जगह मतलब, बट ये टोक्यो में भी है, जो मैंने टोक्यो जापान की फोटोज देखी जी, टोक्यो में ऐसे बहुत सारे जो है इस तरह के स्क्वायर है। सही कहा आपने, वी विश यू ऑल द वेरी बेस्ट, भगवान करे आप बहुत आगे जाए और ऐसे बहुत अच्छे अच्छे फोटोग्राफ्स खींचे। शुरुआत मुझसे कीजिएगा, अब जब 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 तक दाढ़ी तब तक काट लेना भाई। बट आगे के क्या प्लान्स है, लॉकडाउन के बाद कुछ प्लान किया है आपने कि किस तरह से अभी लाइफ चलने वाली है? ट्रैवल इज गोइंग टू बी अ लिटिल डिफिकल्ट, सो क्या प्लान्स है आपके? तो आई नो ट्रैवल वाला सीन थोड़ा ये होगा, मतलब आई थिंक बहुत सारे बदलाव आएंगे, बहुत सारे चेंजेस हो जाएंगे। जिस तरीके से हम पहले ट्रैवल को देखते थे, अभी जो भी क्रिएटर्स है, जो भी ट्रैवलर्स है, वो उस तरीके से नहीं देखेंगे। थोड़ा पॉइंट ऑफ व्यू बदल जाएगा ट्रैवल के रिलेटेड देखना। सो फिलहाल तो मैंने जो मेरा पर्सनल प्लान किया है वो बहुत बेसिक्स किए हैं, जैसे कि मुझे महाराष्ट्र के जितने ही फोर्ट्स है, फोर्ट वो मुझे कवर करना है ये मानसून में, एज लाइक जितना पॉसिबल है लॉकडाउन के बाद मुझे पहले वही चीज कवर करना है, महाराष्ट्र एक्सप्लोर करना है, महाराष्ट्र के फोर्ट्स एक्सप्लोर करने है, जैसे हरिश्चंद्रगढ़ हुआ, बहुत सारी चीजें ऐसे, रायगढ़ अच्छे से एक्सप्लोर करना है, तो मुझे वो चीजें पहले एक्सप्लोर करनी है। उसके बाद मुझे नॉर्थ ईस्ट जाना है इंडिया में, वो पार्ट देखना है नॉर्थ ईस्ट वाला, मुझे हम्पी का पार्ट देखना है। सो मैंने पूरा लिस्ट डाउन किया है, मैंने पूरा लिस्टिंग किया है, घर पे बैठ के भी वही कर रहा हूँ मैं, कि अगर लॉकडाउन इस महीने में खुलेगा तो मैं इस महीने पहले यहाँ पे जाऊँगा, अगर ये वाले महीने में नहीं खुलेगा, नेक्स्ट महीने में खुलेगा तो मैं ये वाला लोकेशन पहले करूँगा। सो बट आई नो ट्रैवल पॉइंट ऑफ व्यू से पहले हम लोग बहुत ही फ्रीडम के साथ ट्रैवल करते थे, आई नो अभी उतना फ्रीडम नहीं रहेगा, अभी हर चीज़ सोच समझ के करनी होगी, बिकॉज ऑलरेडी इकोनॉमी बहुत डाउन है, एंड ट्रैवल करना ये पहले होता था बहुत क्विकली कि हाँ चलो ट्रैवल करना है, अब बहुत सोच समझ के करना पड़ेगा सबको, जो फोटोग्राफर है, ट्रैवलर नहीं है। सो अभी पूरा थोड़ा सा गेम चेंज हो गया है व्हेन इट कम्स टू ट्रैवलिंग, एंड सबका होगा। मैं आपके आपके बात से बिल्कुल सहमत हूँ, यू नो थोड़ा गेम चेंज हो गया है, ट्रैवलिंग, एजुकेशन, हेल्थ, ये ऐसे इंडस्ट्रीज है जो कभी बंद नहीं होंगे। हाँ, अब ट्रैवल जो है इंटरनेशनल ज्यादा नहीं होगा, हो सकता है डोमेस्टिक ट्रैवल ज्यादा होगा। डोमेस्टिक ट्रैवल अगर हो रहा है, हाउ डू यू टेक सस्टेनेबल टूरिज्म, हाउ डू यू प्रमोट सस्टेनेबल टूरिज्म गणेश, किस तरह से आप सस्टेनेबल टूरिज्म? क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ कि मैं जहां पे भी जाऊँ
तो फॉर एग्जाम्पल हम ट्रांस हिमालय में थे, स्पिति में थे, तो वहां पे हम जाके होम स्टे में रहते थे. मैंने देखा है कि बहुत सारे डेजर्ट्स में फाइव स्टार होटल्स खुले हैं, बट फाइव स्टार में ना रहते हुए वहां के लोकल लोगों के साथ रहिए, वहां का लोकल खाना प्रमोट कीजिए, वहां का लोकल खाना खाइए. पहाड़ों में, वहां पे ट्रांस हिमालय में ज्यादा कल्टिवेशन नहीं होता है, वहां पे बारिश नहीं होती है, तो जो बर्फ विंटर्स के वक्त गिरता है, वो जब पिघलता है उसमें वो कल्टिवेशन करते हैं, तो वहां पे ना चावल नहीं उगता है. बट हम जो टूरिस्ट लोग जाते हैं, सबको चावल चाहिए रहता है, तो वहां पे उन्होंने चावल उगाना शुरू किया, विच इज अगेंस्ट देयर टोपोग्राफी. तो वहां पे वो चावल ना खाते हुए वहां का लोकल खाना खाइए आप, जो भी है वीट या जो भी है बारले जो भी वहां पे उगता है. बट इस तरह का आप जब आप ट्रैवल करते हैं, जाहिर सी बात है कि योर एम इज फोटोग्राफी, बट व्हेन यू ट्रैवल डू यू प्रमोट सस्टेनेबल टूरिज्म? आप उस तरह से रिस्पॉन्सिबल ट्रैवल करते हैं? मैं एक्चुअली ये पहले से ही करता हूँ. जब भी मैं स्पीति भी गया था हिमाचल प्रदेश, तभी मैं होम स्टे में ही स्टे किया था वो लोग के साथ, एंड मुझे वो लोग के तरीके से, मतलब वो लोग क्या लंच में खाते हैं मुझे वही खाना पसंद था. जब मैं सेकंड टाइम भी हिमाचल गया था, तब मैं खजियार डलाउजी साइड, डलाउजी है ना, वहाँ पे गया था. उधर भी हम जिस तरीके से हम लोग रह रहे थे, हम लोग होम स्टे, मतलब वो लोग के साथ रह रहे थे, हम लोग जो एक होम स्टे का ग्रुप है उनके साथ ही, मतलब उनके घर में ही थे हम लोग, घर में ही रहना उनके साथ, जहाँ पे वो लोग वॉशरूम जाते हैं उधर वो लोग को वॉशरूम यूज करना, एवरीथिंग. और वहाँ पे लोकल, लाइक लोकल लाइफ जीने में जो मजा है, जो उनके जैसा रहना, वो लोग क्या खाते हैं, वो लोग डेली, लाइक वो लोग बहुत कुछ भूल का काम भी करते हैं, वो देख के मजा आता था. तो एक बात है कि व्हेन इट कम्स टू प्रमोट, मुझे पसंद है नेचुरल लाइफ जीना. एंड जो जैसे कि मैं यहाँ पे गया था ना, मैं हिमाचल गया था, तो मैं यहाँ से मैंगो लेके गया था, एल्फेंसो मैंगो. तो मैं वहाँ के जो हमारा ड्राइवर था, मैं उसको दिया, वहाँ के कुछ जो लोकल लोग थे उनको खिलाया कि मैंगो खाओ, महाराष्ट्र के मैंगो है, तो वो मजा आता, मतलब अच्छा लगता है कि लोगों को आप अपना लोकल, आप एक्सचेंज करते हैं यहाँ का लोकल फ्लेवर, वहाँ जाते हैं और वहाँ पे उनका लोकल फ्लेवर एक्सप्लोर. Well, that is how one should be, Ganesh. And what can I say? बड़ा मजा आया यार आपसे बात करके, बहुत अपनापन लगा, और जमीन से जुड़े हुए इंसान हो आप, और तरक्की तो करनी ही है आपको, because koi option hi nahi hai, so make the most of whatever you are doing right now, and all the very best. Aur I'll follow you now, yaar. I'm going to be your fan now. I mean, I have already seen your work, I'm very impressed, aur main koshish karunga ki apni photography skill bhi aapki tarah thodi si dhang karu, mera perspective alag rahega, but koshish karu ki aapse kuch seekhu. Anyways, thank you so much for interacting with us. Aapko maza aaya? Bahut maza aaya. मतलब मुझे एक्चुअली अच्छा लगता है कि पहले मैं इतना बातें नहीं करता था, बट अभी अच्छा लगता है कि जब एक कैजुअल चैट होती है, जब एक कैजुअली बात होती है, जब तो मज़ा आता है, बिकॉज इन द एंड मुझे आपसे कुछ सीखने मिलता है और मुझे अच्छा लगता है. इससे मैंने बताया था कि मुझे आई लाइक टू बी होस्ट, मुझे होस्टिंग का बहुत पहले शौक था मुझे, बट मुझे आता नहीं था. तो मुझे कोई मेरे सामने कोई रहता है जो होस्ट या एंकर रहता है, मुझे उनको देखना, उनको ऑब्जर्व करना, कैसे वो बात करते हैं, कैसे वो लाइक एक काउंटर करते हैं चीजों को, तो मुझे वो बहुत शौक है. तो मुझे आई ऑलवेज लाइक टू लाइक लिसन. चलिए, हम दोनों एक दूसरे से जो है सीख सकते हैं कुछ ना कुछ. इसी बात के ऊपर मैं आपको आपसे विदा लेता हूँ. टेक केयर ऑफ योरसेल्फ बड़ी, एंड थैंक यू फॉर इंटरेक्टिंग विद अस. थैंक यू फॉर इंटरेक्टिंग विद ट्रैवल एक्सपीरियंस. थैंक यू. थैंक यू.